अस्सलाम वालेकुम। एयर रेड बाय मकी कुरैशी। सो हम देखेंगे इसका टेक्स्ट, पैराफ्रेज, थीम्स, सिंबल्स और इसके साथ साथ इसी नाम की एक और पोम बाय शिनुआ एशिबी जो कि इसी वीडियो के एंड पे मौजूद है। उसकी सिर्फ 10 लाइंस हैं, उसका टाइटल सेम है, तो हम उसको भी इसके साथ साथ डिस्कस करेंगे। सो मकी कुरैशी जो कि पारसी फैमिली से बिलोंग करती थी और ये सेटल हुई आके पार्टीशन से पहले कराची में, फिर यहीं पे रहीं, कराची यूनिवर्सिटी में पढ़ाया भी। जो 47 का टाइम था, इसमें तो ये बॉम्ब्स और ये चीज़ें यूज़ नहीं हुई। उसमें और होलनाकियाँ ज़रूर थी, लेकिन इस तरह की हथियारों की, जंगों की, इस तरह की चीज़ें उसका पार्ट नहीं थी। लेकिन 65 एंड 71 जो वॉर्स थी, इसको बड़ा एक क्रिटिकल निगाह से देखा मकी कुरैशी ने। ये जो एयर रेड है, ये एक फ़ज़ाई हमला जिसमें ऊपर से बॉम्बिंग की जाती है, बमबारी की जाती है। ये उसके बारे में एक ग्लिम्प्स है। Outside my blacked out windows morning waits to be let in with a newspaper and the cat. मेरे घर के बाहर, यानी वो जो विंडोज़ हैं जो मैंने ब्लैक की हुई हैं, अगर आपके आबाओ अजदाद में किसी ने जंग का मंज़र देखा तो वो आपको शायद बताएंगे कि किस तरह वो जंग के दौरान ब्लैक आउट हो जाया करता था, किस तरह वो लोग रात को अचानक जब सायरन बजता था तो लाइट्स ऑफ कर देते थे और बंकर्स बनाए हुए थे, उन्होंने तहखाने बनाए हुए थे, वो उनके अंदर घुस जाते थे, या मुंह के अंदर कोई एक सॉफ्ट सा कोई एक फोम टाइप चीज़ डाल लेते थे कि दांत जो हैं वो ज़ुबान को या मुंह को ज़ख्मी ना करें इन केस कि अगर वहाँ पे बॉम्ब ब्लास्ट होता है। और इन लोगों ने घरों का कलर भी मोस्टली ब्लैक किया होता था, विंडोज़ को टेंट किया होता था, ब्लैक किया होता था, ताकि ऊपर से जो जहाज़ गुजर रहे हैं वो डिटेक्ट ना कर सकें, रात को तो स्पेशली, लेकिन दिन को भी। वो कह रखी है कि ये ऐसा ही एक मौका है, एक जंग का एक एलिमेंट है, एक मंज़र है, एक टाइम है, और जो मेरी ब्लैक आउट विंडोज़ हैं उनके बाहर सुबह हो चुकी है, यानी अंदर जो है सुबह का एहसास नहीं है इतना, क्योंकि खिड़कियों पे जैसे हम पर्दे डाल देते हैं तो पता नहीं चलता कि क्या टाइम है। और न्यूज़पेपर भी बाहर पड़ा है, कैट भी है, वो भी बाहर है, और वो वेट कर रहे हैं अंदर आने का। द बॉम्ब्स फेल क्लोज एट लास्ट नाइट। पिछली रात बॉम्ब्स जो थे बड़े करीब गिरे। द डेड चिल्ड्रन आर लेड आउट इन अ फोटोग्राफ्स blurred by the sunlight that spills like honey over my hands. यहाँ पे we are told कि they are distressed and they heard bomb blast fell close to their location the previous night, and they mentioned seeing a photograph of dead children, but it's blurred due to the sunlight shining on their hands. In the distance, like what we see from a smoking horizon, a myna dives into a panic of sparrows. myna एक एक मैना जिसको हम कहते हैं, a bird. They can see a smoke rising from the horizon and manna bird, that suddenly swoops down, maybe causing a group of sparrows to scatter in fear. यहाँ पे बेसिकली जैसे ही बम फटता है तो उसके साथ साथ या धुआं उठता है या इस तरह की कोई चीज़ होती है, तो ये परिंदे सबसे पहले वहाँ से उड़ते हैं, उनके अंदर की बेकरारी देख के पता चलता है कि कुछ पूरा हुआ है। परिंदे भी इस हैबत को फील कर रहे हैं इस नज़म में। ये सिर्फ इंसान नहीं है, ये सिर्फ जानवर नहीं है, ये सिर्फ घर के हालात नहीं हैं, बल्कि जो बर्ड्स हैं वो भी इस चीज़ में, इस शिकार हुए में इस चीज़ को फील कर रहे हैं। The pigeons are unconcerned, tumbling in the sky, they're thought safe. वो कह रहे हैं कि जो पिजन्स हैं वो हवा में हैं और लग ये रहा है कि वो ये रिसेंट बॉम्बिंग और स्मोक से दे आर ओब्लिवियस, वो टम्बल कर रहे हैं, फ्लाई कर रहे हैं फ्रीली, जिस तरह उन्हें लगता है कि थॉट सेफ मीन्स कि एवरीथिंग इज़ नॉर्मल टू देम। और हालांकि ऐसा होगा नहीं, परिंदे भी इस चीज़ को फील करते हैं, लेकिन वो चूँकि ऊंचाई पे हैं और जो कुछ हो रहा है उनसे नीचे हो रहा है, सो दे आर लेस बॉदर्ड इन अ वे। द bushes sag with unclassified berries, only birds. The bushes nearby are weighing down with the berries that are safe for consumption only by the birds and children.
सो जो झुकी हुई हैं, मे बी बाहर का मौसम है, उनके ऊपर फ्रूट है, और वो जिनको तक एक्सेस बच्चों की है या परिंदों की है, तो perhaps the smoke is someone burning litter. सो मे बी ये जो स्मोक है ये किसी ऐसे बंदे की वजह से है, या ऐसे किसी काम की वजह से कि किसी जो कूड़ा क्रिकेट है उसे आग लगाई गई हो, ट्रैश हो या वेस्ट हो, उसे आग लगाई गई हो. सो मे बी ये जो अब धुआं निकला है होराइजन पे, ये बॉम्ब ना हो. सो ये एक तसल्ली भी हो सकती है और ये फैक्ट भी हो सकता है. A lazy kite plays the wind against each other but keeps the telescopic eyes on providence. सो वो कह रहे कि एक वहाँ पे एक लेजी काइट है जो कि विंड के आसपास मूव कर रही है, फ्लाई कर रही है. इसकी जो एक और नज़म है काइट, उसमें भी जो काइट है वो उसमें पतंग को नहीं कह रही, एक चील को कह रही है. सो यहाँ पे ये दोनों मनाजर हमें मिलते हैं. दोनों को देखा जाए, अगर हम देखें ये पतंग को कह रही है, तो पतंग मीन्स के लाइफ के पतंग उड़ रही है. दैट मीन्स के लोग अपनी लाइफ को जहाँ पे खौफ में है वहाँ पे कुछ एंजॉय भी कर रहे हैं. लेकिन यहाँ पे ज़्यादातर हमें नज़र आ रहा है कि ये बर्ड की बात हो रही है, चील की बात हो रही है, जो कि उड़ रही है हवा में, और यानी चीलें उड़ रही हैं, और वो एक टेलीस्कोपिक आइज़ रखी हुई हैं नीचे की तरफ. क्यों उन्होंने लाइक वो स्पैरोज़ वगैरह को या किसी अपने जो सराउंडिंग्स हैं उसमें से अपना शिकार ढूंढना है. The news presses how the usual days hurts like an old man's memories. So ये जो हम इसमें देख रहे हैं कि जो न्यूज़ मीडिया है वो ये इस बात को रिवील नहीं कर रहा कि how even a normal day can bring pain and sorrow, like much like the memories of an old man. कि न्यूज़ जो है वो चीज़ों को, खबरों को छुपा रहा है. Now, if a motor backfires, we jump, although the sky is only like flying kites. So यहाँ पे वो कह रहे कि जो recent bombings हैं इसमें हमें like they have left the people in a state of heightened alert, where even a simple sound like a motor backfiring can cause them to jump in fear. और यानी अब वह ना दूध का जला छाछ को भी फूक फूक के पीता है, तो वो कह रहे हैं एक कोई थोड़ी सी भी आवाज़ आए, आहट आए, तो ऐसा लगता है कि कोई बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है, कोई ऊपर से बमबारी हुई है, मोटर चले या किसी ऐसी व्हीकल की आवाज़ आए, तो पहला ख्याल यही आता है कि शायद कुछ ऐसा मंजर हमें देखने को मिल रहा है. सो डिस्पाइट द स्काई बीइंग फुल ऑफ काइट्स, a car like accelerating, एक sounds like a siren. तो एक गाड़ी है जो कि एक्सेलरेट कर रही है और सायरन बजा रही है. एंड impelled barbed wire nerves, और हमारी टेंशन पैदा कर रही है अपने सायरन की वजह से, कि हम परेशान हैं, एंग्जाइटी में है कि ये किस वजह से इस तरह सायरन बज रहा है. सो यहाँ पे जो स्पीकर है वो बार्ब्ड वायर नर्व्स का जिक्र कर रहा है. ये मेटाफर उसने यूज़ किया बताने के लिए कि वो कैसा फील कर रहा है इस वक्त. We watch our children play as those children played before they were photographed. तो हम अपने बच्चों को देख रहे हैं जिस तरह वो खेल रहे हैं, और ये बच्चे शायद उसी तरह खेल रहे थे जिस तरह वो बच्चे खेल रहे थे जिनकी हमने फ़ोटोग्राफ देखी, जो कि मर चुके हैं, जो अब इस दुनिया में नहीं है, जिनके आसपास बमबारी हुई, सो उस बम्बारमेंट से उनकी डेथ हो गई. तो ये ऑल टुगेदर इस नज़म में हमें एक इफ़ेक्ट मिल रहा है कि हर तरफ जो है बदमनी है, खौफ व हरास है, और यानी एक अनसर्टिनिटी है, कभी भी कुछ भी हो सकता है क्योंकि वॉर का टाइम है. एंड इफ मॉर्निंग ओपन्स विद chrysanthemums, सो chrysanthemums, ये chrysanthemums जो हैं ये फ्लावर्स हैं. We know how it will end. So the speaker here seems to suggest that despite the beauty of the morning, like opening with many flowers, जिसमें सुबह बाहर का टाइम जिस तरह तो बहुत सारे फूल खिले हैं, they know that it will end in a similar destructive manner as the previous night. तो सुबह अच्छे होने का मतलब ये नहीं है कि रात अच्छी होगी. We must black out the sun and hide. So they like want के like sun should be blacked out, so they express a sense of helplessness and the need to hide by the
like blacking out of the sun, کہ سورج کی روشنی یہ مارننگ ٹائم یہ ختم ہو یا سورج بلیک آؤٹ ہو جائے, کسی طرح یہاں پہ اندھیرا ہو جائے اور پتہ ہی نہ چلے کہ کہاں پہ بومبنگ کرنی ہے. Let the guns, our spokesman, shatter the birds. So guns and bombs have become the representative of their society. So وہ گنز کو اپنا اسپوکسمین کہہ رہا ہے, وہ بامبس کو اپنا اسپوکسمین کہہ رہا ہے, وہ ان کو کہہ رہا ہے کہ like let them shatter the innocent lives of birds and destroy any stories or compassion they might have. So our childish stories of compassion sit blind and plug our ears. So speakers suggest کر رہے یہاں پہ کہ they must sit blind and plug their ears to protect themselves from the brutal reality of the world they live in. کہ ہمیں جو ہے ہمیں یہ جان لینا چاہیے کہ اب ہمارا اسپوکس مین جو ہے وہ پیس نہیں ہے, وہ ڈو نہیں ہے جس نے اولیو برانچ زبان میں لیو منہ میں لیو. اب ہمارے جو اسپوکس مین ہے وہ گنز ہیں. سو وی ہیو ٹو بی ریڈی فار اینی انفورسین انسیڈنٹ, اینی انفارچونیٹ انسیڈنٹ, جس طرح ان بچوں کے ساتھ ہوا جو تھوڑی دیر پہلے پکچر میں تھے اور اس کے بعد قبر میں تھے. تو ممکن ہے کہ جو ہمارے بچے کھیل رہے ہوں, اللہ نہ کرے ان کے ساتھ بھی ایسا ہو. سو وہ ایک جنگ کے حالات بتا رہی ہے کہ جنگ کے حالات میں ایک علاقہ جہاں سے وہ شفٹ بھی نہیں کر پا رہے کسی ریزن سے, اور مجبوری ہے ان کی وہاں پہ رہنا, اور یہ وہ جگہ ہے جو کہ ٹارگیٹڈ ہے, جہاں پہ پہلے بھی بامبنگ ہوئی, اب بھی بامبنگ ہوئی, اور وہ لوگ اتنے پیرانوائڈ ہوئے ہوئے ہیں, اتنا ایک ڈسٹرسٹ ہے ان کے اندر کہ تھوڑا سا کوئی شور ہوتا ہے, موٹر چلتی ہے, کوئی موٹر سائیکل, کوئی گاڑی یا کوئی بھی ایسی آواز ہوتی ہے جو کہ ایک انفیملیئر قسم کی ساؤنڈ, تو وہ ڈر جاتے ہیں کہ شاید یہ آواز کسی بوم کی ہو. کوئی دھواں اٹھتا ہے, اگر کسی نے کوڑا کرکٹ بھی جلایا تو ان کو لگتا ہے شاید یہ آگ جو ہے وہ کسی بوم کا رزلٹ ہے, کوئی حملہ ہوا ہے, کوئی راکٹ اٹیک ہوا ہے. سو یہ ایک طرح سے وہ ایٹیٹیوڈ ہمیں دکھایا جا رہا ہے ان لوگوں کا جو کہ ایسے ماحول میں بالکل اپنے آپ کو سرنڈر کیے بیٹھے ہیں, اینڈ دے نو دیٹ اینی تھنگ کین ہیپن اینی ٹائم. So the second poem here read is by Chinua Achebe. So here he says, it comes so quickly, the bird of death, from evil forest of Soviet technology. A man crossing the road to greet a friend is much too slow. His friend, cut in halves, has other worries now than a friendly handshake at noon. So یہ ایک بڑی ہی سمپل سی سادہ سی پوم لیکن ایک بڑی ہی بروٹل قسم کی ریالٹی کو سامنے لا رہی ہے کہ وہ اس میں نائجیرین سول وار کا ذکر کر رہا ہے, اور ایک سویلین کے پرسپیکٹیو سے جو کہ صبح اٹھ کے اپنے ایک دوست کو ملنے جا رہا ہے کسی ایک پلیس پہ جو کہ ان کا ٹائم فکس تھا کہ ملیں گے. سو وہ کہہ رہے کہ وہاں پہ ایک برڈ آف ڈیتھ یعنی ایک پلین آتا ہے جو کہ سوویت ٹیکنالوجی کا بنا ہوا ہے, یعنی رشین ٹیکنالوجی کا, اور وہ جو بندہ اپنے دوست سے ملنے جا رہا ہے وہ تھوڑی سی دیر ہو گئی اس کو. مین وائل بامبنگ کی وجہ سے اس کا جو دوست ہے وہ مر چکا ہے, یعنی دو حصوں میں بٹ چکا ہے, اور اب اس کی ڈفرینٹ وریز ہیں. یعنی اب اس کے یعنی پہلے اس کا یہ تھا کہ وہ آ کے اپنے دوست سے ملنے چاہے گا, ہینڈ شیک کرے گا, لیکن اب ہی ہیز other things to do, means to say like he is now other course of life or course of death, اب وہ ایک نئی منزل پہ ہے. سو یہ جو نظم ہے اس میں وار سیٹنگ دکھائی گئی جہاں پہ ایئر کرافٹ جو ہیں وہ لائک اوپر سے فائر جو ہے وہ ریچ کر رہے ہیں, برسا رہے ہیں سویلینس کے اوپر, اور اس میں جو وی گیٹ ٹو ہیو این آئیڈیا کہ جو منڈین سینیریو ہے کہ فرینڈس کا کہ وہ دے آر اباؤٹ ٹو گریٹ ایچ ادر, اور لیکن اس میں سے ون آف دیم از آلریڈی سلائسڈ ان ہاف. سو ایئر ریڈ ہیئر اٹیمپٹس ٹو ڈیزالو ٹینشن at its end by including dark humor. As the speaker says, the dead friend has other worries now than his friendly greetings. So یہ dark humor اس نے یوز کی جو کہ ماڈرن لٹریچر کا ایک خاصہ ہے. بہرحال پوم یہ دونوں جو پومز ہیں یہ وار کی ہولناکیاں اور بروٹیلٹیز کو سامنے لے کے آتی ہیں کہ سویلینز کے اوپر ان کا کیا افیکٹ ہوتا ہے. سو ہوپ ایک ہی نشست میں آپ کو دو نظمیں مل بھی گئیں اور آپ کو سمجھ بھی آ گئیں. سو تھینک یو ویری مچ. اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور سب سے شیئر کیجیے گا.